दोस्तों, खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली प्रॉब्लम है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड की वजह से हो सकती है। लेकिन दोस्तों, कभी कभी ये दिक्कतें आगे चलकर काफी बड़ी दिक्कतों को पैदा कर सकती हैं। इसलिए दोस्तों, हमें अपनी इस खांसी जुकाम को ज्यादा दिनों तक इग्नोर नहीं करना चाहिए। दोस्तों, जैसा कि हम हर वीक डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन को लेकर आते हैं, तो दोस्तों आज हम इस वीक लाए हैं आपके लिए होम्योपैथी में यूज होने वाले 5 कप सिरप। क्योंकि दोस्तों, कप सिरप को बहुत सारी कंपनीज मैन्युफैक्चर करती हैं, लेकिन इनमें से अपने लिए एक बेस्ट कप सिरप को चूज करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। ऐसे में हम आज लेकर आए हैं आपके लिए 5 कप सिरप्स का कंपैरिजन, जिसे देखने के बाद आप अपने लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट को चूज कर पाएंगे। तो अगर आप भी हमारे इन प्रोडक्ट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल स्वास्थ्य सलाहकार पर। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, होम्योपैथी में कफ सिरप बनाने वाली जो हमारी पहली कंपनी है वो है एसबीएल, जो कि बनाती है स्टोबल कफ सिरप। दूसरी कंपनी है डॉक्टर रिकीवैक, जो कि बनाती है आर8 जूट यूसिन कफ सिरप। तीसरी है डॉक्टर विलिमर श्वाबे, जो कि बनाती है इंडिया अल्फा कॉफ कफ सिरप। चौथी कंपनी है बैक्सन्स, जो कि बनाती है के ऑफ एड कफ सिरप। और पांचवी कंपनी है हेप्टिको, जो कि बनाती है वॉइला प्लस कफ सिरप। दोस्तों, हम बात करते हैं इसके रेट और क्वांटिटी की। तो एसबीएल आपको 59 रुपीज में 60 ml का सिरप प्रोवाइड करता है। डॉक्टर रिकी बैग आपको 442 रुपीज में 150 ml का सिरप प्रोवाइड करता है। डॉक्टर विल्मर श्वाबे आपको 99 रुपीज में 100 ml का सिरप प्रोवाइड करता है। बैक्सन से आपको 53 रुपीज में 60 ml का सिरप प्रोवाइड करता है। और हेप्टिको आपको 90 रुपीज में 60 ml का सिरप प्रोवाइड करता है। दोस्तों, अगर हम बात करें इस दवाई में पाए जाने वाले इंग्रेडिएंट्स की, तो एसबीएल के कप सिरप में इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं पल्साटिला निग्रिकेंस और र्यूमैक्स क्रिस्पस। दोस्तों, हमारा दूसरा कप सिरप है डॉक्टर रिकीवैक कंपनी से, जिसमें इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं अमोनियम कॉस्टिकम, ब्रायनिया, कैमोमिला, ड्रोसेरा, स्पॉन्जिया और स्टिक्टापर्म। हमारी तीसरी कंपनी है डॉक्टर विलिमर श्वाबे, जिसमें इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं रूमैक्स क्रिस्पस, स्पॉन्जिया टोस्टा, कोकस कैक्टी, वाल्सम टोलू और एंटीमोनियम टार्टेरिकम। दोस्तों, अगर हम बात करें बैक्सन्स होम्योपैथी के कफ सिरप के बारे में, तो इसमें पाए जाते हैं ब्रायनिया अल्वा, एंटीमोनियम टार्टेरिकम, फॉस्फोरस और ड्रोसेरा। हमारी पांचवी कंपनी है हेप्टिको। इसके कप सिरप में पाए जाते हैं रूमैक्स क्रिस्पस, एंटीमोनियम टार्टारिकम, कोकस कैक्टी, बाल्सम टोलू और सेनिजा। तो दोस्तों, ये सभी इंग्रेडिएंट्स इन कप सिरप को बनाने में यूज होते हैं। अगर दोस्तों हम बात करें इन प्रोडक्ट्स की अवेलेबिलिटी के बारे में, तो आप इनमें से कोई भी कप सिरप ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन परचेज कर सकते हैं। अब दोस्तों, हम बात करते हैं इस दवाई की डोज के बारे में। दोस्तों, अगर हम बात करें एडल्ट्स के बारे में, तो कफ सिरप का 1 टेबल स्पून आप दिन में 3 से 5 बार दे सकते हैं। अगर हम बच्चों की बात करें तो इनके लिए भी सेम डोज ही अवेलेबल है। लेकिन दोस्तों, आपके लिए बेस्ट ये रहेगा कि आप किसी होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह जरूर लें। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस दवाई के क्या क्या बेनिफिट्स हैं उसके बारे में। तो ये दवाई आपके वायलेंट कफ में राहत दिलाने में मदद करती है। ये दवाई शाम और रात के समय सूखी खांसी और गले में बलगम के जमाव को कम करने में मदद करती है। दोस्तों, ये दवाई आपके दम घुटने वाली खांसी, जिसमें आपका गला चोक हो जाता है, उसको ठीक करने में काफी इफेक्टिव है। ये दवाई म्यूकस मेम्ब्रेन, सोरनेस और गले में गांठ की फीलिंग को कम करती है। इसके अलावा ये दवाई आपकी वायलेंट कफ और उससे जुड़ी वॉमिटिंग और न्यूजिया को कम करने में मदद करती है। इस दवाई में नॉन एडिक्ट फॉर्मूला है और कोई भी ड्राउजीनेस आपको फील नहीं होती है। इसके अलावा दोस्तों, ये हेडेक, राइनाइटिस और फीवर को कम करने में भी मदद करती है। ये दवाई स्नीजिंग, रनी, स्टफी और इची नोज को ठीक करने में मदद करती है और उसे कम करती है। ये दवाई गले में खराश, खांसी और बार बार होने वाले सिर दर्द को भी ठीक करने में मदद करती है। तो बेसिकली दोस्तों, ये दवाई कफ और कफ से जुड़े सभी सिम्टम्स को ठीक करने में काफी इफेक्टिव है। दोस्तों, अब लास्ट में हम बात करते हैं इस दवाई के प्रिकॉशंस की। तो इस दवाई को लेने से पहले इसके लेबल को ध्यान से पढ़ें।
अपने सेल्फ मेडिकेशन से दवाई लेने की सलाह नहीं दी जाती है, यानी कि कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। सुझाई गई खुराक से अधिक ना लें। बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें। इसे कूल और ड्राई प्लेस पर ही स्टोर करें। यदि आप किसी अन्य रोग के लिए यानी कि किसी और बीमारी के लिए दवाई ले रहे हैं तो किसी भी अन्य दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। यदि आप प्रेग्नेंट हैं, स्तनपान कराने वाली माँ हैं या फिर आपको शराब से एलर्जी है तो अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें, क्योंकि इस कफ सिरप में थोड़ी मात्रा में अल्कोहल भी होता है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो होम्योपैथिक कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।